हेलो गाइस। तो हम जो रिंगटोन 2 मिनट में हम कैसे लगाएं। तो फाइनली गाइस आप रिंगटोन लगाना सीख जाओगे। आप टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। रिंगटोन जो आप रिंगटोन मोबाइल वाला रिंगटोन लगा सकते हो, चाहे तो कोई सॉन्ग भी लगा सकते हो, किसी प्रकार का भी सॉन्ग लगा सकते हो, बदमाशी का हो, कोई भजन हो आपके लिए, जैसा आपकी मर्जी हो वैसा सॉन्ग लगा सकते हो। चाहे तो फ़ोन के सॉन्ग भी लगा सकते हो, सॉन्ग की मतलब जो फ़ोन की जो रिंगटोन आती है वो भी लगा सकते हो। तो ठीक है गाइस, फाइनली आपको मैं ये बताने वाला हूँ, जो हमारे चैनल पर नए आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यूट्यूब के रिलेटेड हमारे जो यूट्यूब पे मिलती रहती है वीडियो। तो गाइस हमारे चैनल पर इस टाइप की वीडियो मिलती रहती हैं। तो गाइस मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे हमारे बोलने में या हमारे को समझाने में हमसे कोई गलती भी हो जाए तो कमेंट में ज़रूर बताना कि भाई आपने ये गलती कर दी है। या कोई हमारी सिस्टर भी हो, कोई भी हो, हमें वो बता सकता है कि हमने ये गलती कर दी है। तो हमें कमेंट में ये पढ़ के ये लगेगा कि हमने ये गलती कर दी है। तो गाइस हम जो है आप मोबाइल पर आपको समझाएंगे कि 2 मिनट में रिंगटोन कैसे लगाएं। तो टेंशन न लें, ठीक है, मोबाइल पे चलते हैं हम गाइस आपको। तो गाइस देखो हम जो फ़ोन पे आ गए हैं। अब गाइस देखो, तो हम जो इसमें प्ले प्ले स्टोर हम देखते हैं, प्ले स्टोर को देखते हैं। तो हम जो प्ले स्टोर पे प्ले स्टोर हमारा जो है ये प्ले स्टोर ये हैगा। तो हमने जो प्ले स्टोर को टच किया तो गाइस हमने इस पे जो लिखा, हमने लिखा इस पे प्ले लेट। प्ले लेट एक ऐप है, प्ले लेट हमारा जो एक ऐप है। तो हमने प्ले लेट लिख लिया। तो आपने गाइस ये ऐप देखा होगा। तो यार नीचे वाला जो ऐप दे रखा है, जो आपने जो ऐप गाइस देखा रखा होगा, जिस पर जो हम वीडियो देखते हैं। तो हम जो इस पर गए, हमारे पास जो है ये ऐप है। तो हमने जो ओपन किया इसका, तो हमने जो वीडियो देखी। तो हम गए गाइस, ये नीचे दे रखा है म्यूजिक, म्यूजिक पे हमने टच किया। म्यूजिक पे हमने टच किया तो हमने इसमें से एक गाना, तो गाइस फाइनली हमने बताया था आपको, तो हमने इसमें एक गाना हमने जो है चॉइस कर लिया है। तो गाना जो है हमने ये गाना बजा रहे हैं, आपको सुनवाते हैं ये गाना कौन सा है। तो ये गाइस ये है गाना। तो आपको क्या करना है, तो ये जो जिंदगी से जो है 3.com जैसे जो है इस पर टिक करना है। टिक करने वाला लग रहा है सेट एस रिंगटोन। तो हमने इस पर टक करा तो लग रहा है फोन रिंगटोन, फिर रिंगटोन हमने टक करा तो ये हमारे जो फोन लग गया है, रिंगटोन जो क्लियर लग गई है। तो हम अपने जो अब चेक करते हैं लग गया या नहीं लगा है। सही है, तो सेटिंग में जाते हैं, सेटिंग में आपको पता चल जाएगा, या जो किसी से आप फ़ोन करवाओगे तो आपको पता चल जाएगा। सेटिंग पर हमने टक करा, सेटिंग पे गए हम, तो सेटिंग पे जाने के बाद तो यहाँ लिख रहा होगा साउंड, साउंड ये है। साउंड पर टिक करने के बाद तो यहाँ आप चेक कर सकते हैं वो गाना हमारा लगा या ना लगा। ये लग गया है गाना, ठीक है गाइस। अब गाइस चाहें तो हम एक सॉन्ग और लगा सकते हैं यहाँ से दूसरा। तो हम यहाँ से गए पहले सिम पे, पहले सिम पे हमने टक करा। ये दूसरा तरीका है, ये है अपने ये वाले सॉन्ग, ये सॉन्ग तो लगा हुआ है ही, ठीक है, ये मोबाइल वाले सॉन्ग है। और गाने आपको लगाने हैं, गाने तो गाने गाइस कोई सा आप डाउनलोड कर लियो, ठीक है। ये गाना है, तो गाइस हम ये गाना हमारे इस ऐप से लग गया है इस टाइप से। ये आपको देखो मैं दिखाता हूँ, चेक करें कहीं से। ये लोग सारे हम बैक कर दे रहे हैं, तुम सोच रहे हो हम कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, ऐसी कोई बात ना है। सेटिंग पे गए, सेटिंग में गए, ठीक है। सेटिंग पे जाने के बाद साउंड पे गए दोबारा, साउंड पे जाने के बाद वही गाना हमें जो हमने लगाया था वो गाना हमें लग जाएगा, लग गया। तो इस तरीका से आप गाना लगा सकते हो, ठीक है गाइस। ये गाना हमारा लग गया है। तो गाइस आपने रिंगटोन लगाना 2 मिनट में सीख लिया है। तो गाइस देखो हमने इतनी बेहतर तरीके से समझाया आपको, बहुत बढ़िया तरीके से समझाया है। तो गाइस आपको समझ में आ गया होगा। तो गाइस हमारे चैनल पे इस टाइप की वीडियो मिलती रहती हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियो को, ठीक है गाइस। ओके, धन्यवाद।